मॉर्निंग, वेलकम टू इंग्लिश चाइनीज स्पीकिंग क्लास। स्टूडेंट्स, व्यूअर्स, लेडीज एंड जेंट्स, अस्सलाम वालेकुम। गाइस, व्यूअर्स, माय स्टूडेंट्स, टुडे वी आर गोइंग टू डिस्कस द प्रोनाउंस, प्रोनाउंस इन इंग्लिश एंड चाइनीज। प्रोनाउंस हैव अ डेफिनेशन। वर्ड्स यूज्ड इन प्लेस ऑफ नाउंस आर कॉल्ड प्रोनाउंस। वो अल्फाज जो नाउंस इस्मा की जगह पे इस्तेमाल किए जाएं, इस्मा ज़मायर कहलाते हैं। वंस अगेन आइए रिपीट करते हैं इस तारीफ को, डेफिनेशन को। प्रोनाउंस क्या हैं? वर्ड्स यूज्ड इन प्लेस ऑफ नाउंस आर कॉल्ड प्रोनाउंस। वो अल्फाज जो इस्मा की जगह पे इस्तेमाल किए जाएं, इस्मा ज़मायर कहलाते हैं। तो इंग्लिश की तरह चाइनीज में भी प्रोनाउंस हैं और ये बड़े शॉर्ट हैं और इनको प्रोनाउंस करना, इनको बोलना बड़ा आसान है। द प्रोनाउंस इन चाइनीज आर इजी टू टॉक अबाउट, टू स्पीक अबाउट, टू प्रोनाउंस। दीज प्रोनाउंस इन चाइनीज इट्स वेरी इजी एंड देयर एक्सेंट इज वेरी इजी, वी कैन पिक इट इजीली। तो लेट्स स्टार्ट today's lesson, which contains pronouns in English and Chinese. Here you see behind on the whiteboard, the first you see here, personal pronouns. Personal pronouns, English Chinese. अज़मायर-ए-अशख़ास इन्हें कहते हैं। These relates to men. These relates to men and women. Personal pronouns relates to men and women. These personal pronouns relate to men and women and the other objects. So let's see these pronouns in English and Chinese. Here you are. First you see here I is a first person. It's used for singular noun. In place of a singular noun, first person we speak, we pronounce I. And for plurals, if there are more than one pronouns, nouns, and we replace them by we, for plurals we use we. So I and we are personal pronouns. I is used for singular in place of a singular noun, and we is used in place of a plural nouns. Both these I and we are called first person pronouns. I and we are called first person pronouns. Hey guys, आपने देखा English के हमने दो pronouns देखे, I and we. I जो है ये वाहिद noun की जगह पे इस्तेमाल किया जाता है, single noun जो होता है उसे जब हम replace करते हैं। When we replace any singular noun first person, then we write a pronoun I instead of the noun. So वहाँ पे हम I pronoun लिखेंगे noun की बजाय। And when we are discussing about plurals in first category in first person, so we replace those nouns by we. We is a pronoun and it belongs to the first person category. It is used for plural nouns. It is used instead of plural nouns, first person, I and we. Now let's see its synonym in Chinese. Chinese mein in pronouns ki jagah pe kaun sa pronouns aayega, and let's see how to pronounce this Chinese pronoun. Chinese mein jo ye pronoun hai, isme zameer hai, इसे कैसे प्रोनाउंस करना है, इसे कैसे बोलना है। हाउ टू स्पीक द फर्स्ट पर्सन प्रोनाउन इन चाइनीज, हाउ टू स्पीक द फर्स्ट पर्सन प्रोनाउन इन चाइनीज विच रिप्लेसेस आई एंड वी इन अदर मीनिंग्स विच इज सिनोनिम ऑफ आई एंड वी। लेट्स सी दिस वन। कैन यू सी दैट आई एंड वी आर इंग्लिश प्रोनाउंस एंड इन चाइनीज दिस are replaced by wu a, wu a, wu a, wu a, wu a, wu a, wu a. Can you see guys? I and we
are replaced by Chinese pronoun, which is a single word, that is bua, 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 bua means I or we. So in English we use I for first person singular nouns, and for plurals we use we, pronoun we, and in Chinese we have bua, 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 or say Mandarin Chinese mein Mandarin, ye this is rasmul khat hai writing ka. Mandarin Chinese mein ise is tarah se likhte hain, ye w aur o dalte hain aur upar ye jo hai सिंबल आती है इसके, और इसे बुआ पुकारा जाता है, बुआ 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 बुआ। आइए अब आगे बढ़ते हैं, आगे देखिए, आगे सेकंड पर्सन है यू, यू सेकंड पर्सन यू, यहाँ पे आप देख रहे हैं इंग्लिश का, इंग्लिश में सेकंड पर्सन जो है यू इस्तेमाल किया जाता है यू, और यू का जो है चाइनीज में जो है वो प्रोनाउन है नी, नी। यहाँ पे आप देखिए यू सेकंड पर्सन है इंग्लिश में, यू एज अ सेकंड पर्सन इस्तेमाल किया जाता है, और उसका जो है चाइनीज में प्रोनाउन है नी, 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 नी। यू के माने होते हैं आप, तुम, और नी के माने भी आप और तुम के हैं, यू और नी दोनों के माने आप और तुम के हैं। सो यू इज द सेकंड पर्सन इन इंग्लिश एंड इट्स अ प्रोनाउन, and its synonym in Chinese is ni, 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 ni। यू के माने आप और तुम के होते हैं, और नी के माने भी आप और तुम के हैं, उर्दू में इनके माने आप और तुम के होते हैं। यहाँ पे हम इनके माने भी ऐड करते हैं, और यहाँ पे हम इनके माने भी लिखते हैं नी, नी के माने जो हैं ये आप या तुम के होंगे, और यू के माने भी आप जानते हैं कि आप और तुम के हैं। इसी तरह हमने फर्स्ट पर्सन कैटेगरीज के इंग्लिश के प्रोनाउंस देखे, और उनके माने भी हम साथ लिख देते हैं ताकि हमें इनके माने को समझने में भी आसानी हो। तो नी जो है ये सेकंड पर्सन है चाइनीज में, और इसका सिनोनिम अल्टरनेटिव इंग्लिश में यू है, और नी के माने भी आप और तुम के हैं। यहाँ पे हमने देखा आई एंड वे, आई एंड वे फर्स्ट पर्सन कैटेगरी से थे, तो इसके मानी जो हैं इनके मानी मैं और हम के हैं। आई मीन्स मैं, उर्दू में मैं कहेंगे, और वे मीन्स हम, तो आई और वे के माने भी हम यहाँ पे लिख देते हैं। आई मीन्स मैं और वे मीन्स हम, तो ये उर्दू के अल्फाज हैं, प्रोनाउंस हैं। आई और वे जो हैं इनके मानी हम के हैं, आई मैं और वही हम। तो इन दोनों की जो है चाइनीज में जो प्रोनाउन है आई और वही को जिसने रिप्लेस किया है चाइनीज में, इसका सिनोनिम है आई और वही का, वो बुआ, बुआ, बुआ के माने भी जो है मैं और हम के लिए जाते हैं। बुआ मीन्स आई और बुआ मीन्स हम भी है, तो बुआ के माने भी यही होंगे जो के आई और वही के हैं। तो हमने देखा कि इन प्रोनाउंस के माने भी वही हैं जो इंग्लिश के प्रोनाउंस के हम पढ़ते हैं या देखते हैं, तो यहाँ पे हमने ये इनके माने भी लिख दिए। हुआ, हुआ, मैं, हम, नी, नी, नी सेकंड पर्सन है, आप, तुम। अब आगे बढ़ते हैं थर्ड पर्सन की तरफ। इंग्लिश में थर्ड पर्सन आप देखिए, इंग्लिश में थर्ड पर्सन हमारे पास जो है वो यहाँ पे देखिए ही सिंगुलर मेल के लिए इस्तेमाल किया जाता है, सिंगुलर मेल नाउन की जगह पे प्रोनाउन ही आता है, और ही की ऑब्जेक्टिव हालत हिम है, और फीमेल सिंगुलर नाउन की जगह पे शी प्रोनाउन आता है, और शी की ऑब्जेक्टिव हालत हर है। सो ही, हिम, शी, हर, और बेजान चीजों के लिए बेजान नाउन्स की जगह पे हम प्रोनाउन इट इस्तेमाल करते हैं, इट, इट, तो इट, इट जो है ये फाइल भी है और ये
ऑब्जेक्ट भी है ये, एज ए सब्जेक्ट भी इस्तेमाल होता है जुमले में और एज ऑब्जेक्ट भी आता है। तो ये चारों जो है, ये जो पांचों जो हैं, ये थर्ड पर्सन प्रोनाउंस कहलाते हैं, थर्ड पर्सन कैटेगरी प्रोनाउंस। ही हिम, ही सब्जेक्टिव हालत है, फाइली हिम ऑब्जेक्टिव हालत है, शी फीमेल के लिए होता है, सिंगुलर फीमेल के लिए, शी जो है ये सब्जेक्टिव हालत है, हाथ जो है ये उसकी ऑब्जेक्टिव हालत है, और इट जो है ये सब्जेक्टिव हालत है और इसकी ऑब्जेक्टिव हालत भी इट है, और ये तीनों जो हैं ही शी इट या ही हिम शी हर और इट, ये थर्ड पर्सन कैटेगरीज के प्रोनाउंस है, और इनका सिनोनिम जो है चाइनीज में वो एक ही प्रोनाउन है जो के था है, था, इसे था पढ़ा जाएगा, था, हमने यहाँ पे इसकी प्रोनाउंसिएशन उर्दू में भी लिखी है, था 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 था, ही शी इट और चाइनीज में कहेंगे था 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 था। तो यहाँ पे माय स्टूडेंट्स व्यूअर्स गर्ल्स एंड गाइस, आपने देखा कि थर्ड पर्सन कैटेगरी इंग्लिश के जो प्रोनाउंस हैं सिंगुलर जो है नाउंस को जो रिप्लेस करते हैं, ही शी, ही मेल के लिए होता है, शी फीमेल के लिए, और इट बेजान के लिए, और इनकी ऑब्जेक्टिव हालतें भी हमने देखी, ही हिम शी हर और इट इट। तो ये थर्ड पर्सन कैटेगरीज के प्रोनाउन हैं, इनका सिनोनिम जो है, इनका मुतबादल जो है चाइनीज में, इनका अल्टरनेटिव जो है वो चाइनीज में खूबसूरत सिंगल वर्ड है था था था, इसे प्रोनाउंस करते हैं था। तो हमने इसे मैड्रियन चाइनीज में भी, मैड्रियन रस्मल खत में भी हमने इसे लिखा है था, और इसकी प्रोनाउंसिएशन हमने उर्दू में भी लिख दी ताकि इसे प्रोनाउंस करने में, सही बोलने में हमें आसानी रहे। था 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 के माने भी यही हैं जो ही के हैं, शी के हैं और इट के हैं। था मीन्स वो, था मीन्स वो, और था मीन्स ये, यानी था के माने भी हमें वही हैं उर्दू में जो के ही शी और इट के हैं। तो हम था के माने यहाँ पे उर्दू में लिखते हैं वो, ये ही के हैं, और इसके बाद शी है फीमेल के लिए, वो भी वो है, शी इज अ गर्ल, तो शी के माने भी वो के हैं उर्दू में वो, तो शी के भी हम माने यहाँ लिख रहे हैं वो, और जो है इसके बाद इट है, इट के माने होते हैं ये या दिस, तो हम इट के माने भी इधर लिख रहे हैं ये, तो ये यहाँ पे आ गए तीनों माने। तो था जो है ये चाइनीज में प्रोनाउन है, और ये थर्ड पर्सन कैटेगरीज के लिए है जिसमें हमने इंग्लिश में देखा ही शी इट, ही शी इट का मुतबादल चाइनीज में, सिनोनिम चाइनीज में क्या होगा, अल्टरनेटिव चाइनीज में क्या होगा, था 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 था, और था के माने भी वही हैं जो शी शी और इट के हैं, वो और ये। तो यहाँ पे आज हमने फर्स्ट पर्सन कैटेगरी प्रोनाउंस को डिस्कस किया, और इनकी जगह पे चाइनीज में हमें हुआ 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 हुआ, और इंग्लिश में आई और वही हमने देखे, और नेक्स्ट हमने सेकंड पर्सन यू को डिस्कस किया, यू इंग्लिश में सेकंड पर्सन कहलाता है, ये सिंगल नाउन को रिप्लेस करता है, और इसका चाइनीज में अल्टरनेटिव है नी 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 नी, और नी के माने भी आप और तुम के हैं। और फिर हमने थर्ड पर्सन कैटेगरीज के प्रोनाउंस देखे ही शी इट, और इनकी ऑब्जेक्टिव हालतें भी हमने देखी हिम हर और इट, और इन सब का जो है सिनोनिम अल्टरनेटिव चाइनीज में एक ही प्रोनाउन है, और वो है था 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 था। तो ये यहाँ तक हमने जो है फर्स्ट पर्सन, सेकंड पर्सन और थर्ड पर्सन सिंगुलर जो है, और वही जो है प्लूरल के लिए आता है, तो इनको हमने डिस्कस किया, और इनकी हमने चाइनीज में प्रोनाउंस देखे। अब यहाँ पे देखिए ये वर्ब है लाइक, हमने यहाँ पे लाइक लिखा है, लाइक इज अ वर्ब, लाइक इज अ वर्ब, लाइक एक वर्ब है, और इसके मानी होते हैं उर्दू में पसंद करना, और यहाँ पे हम इसको पॉइंट आउट करते हैं कि लाइक इज अ वर्ब, और इसके उर्दू में जो माने लिए जाते हैं पसंद करना, तो लाइक जो है ये इंग्लिश में ये वर्ब है, और इसके उर्दू में मानी है पसंद करना, लाइक लाइक ये रेगुलर वर्ब है,
और इसके सेकंड और थर्ड पर्सन जो हैं उनके साथ ईडी का इजाफा होता है, और लाइक जो है फर्स्ट, जो है फर्स्ट फॉर्म है नाउन की, वर्ब की, ये लाइक इज अ वर्ब और ये फर्स्ट फॉर्म है लाइक वर्ब की, और इसकी जो है सेकंड फॉर्म ईडी के इजाफे से लाइक होगी और थर्ड फॉर्म भी लाइक होगी, सिर्फ हम उसके साथ डी का इजाफा कर देंगे, ई लिखा हुआ है तो ये हमने यहाँ पे माने लिखे लाइक के, लाइक के मानी है पसंद करना, और ये हमने यहाँ पे लाइक के माने दिए। तो लाइक इज अ वर्ब, और इंग्लिश में जो वर्ब है इसको, ये एक एक्शन वर्ड होता है, वर्ब इज एन एक्शन वर्ड, और यहाँ पे आज हमने लाइक वर्ब देखा और इसके मानी है पसंद करना, और वर्ब चूंकि एक एक्शन वर्ड है और ये कोई सरगर्मी को जाहिर करता है, कोई सरगर्मी एक्टिविटी को जाहिर करता है, तो लाइक इज अ वर्ब इन इंग्लिश। आइए इसकी जो है अल्टरनेटिव सिनोनिम इन चाइनीज में देखते हैं। चाइनीज में देखिए लाइक का सिनोनिम देखिए चाइनीज में, सीफ वन, सीफ वन, इसको हमने सीफ वन बोलना है, सीफ वन प्रोनाउंस करना है, तो ये चाइनीज में हमारे पास जो है ये सीफ वन, सीफ वन, सीफ वन, सीफ वन, चाइनीज में जो वर्ब है हमारे पास चाइनीज में, जो लाइक की जगह पे हमने लाइक का अल्टरनेटिव चाइनीज में हमने देखा, सीफ वन, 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 सीफ वन देखा, तो सीफ वन के मानी में भी यही है जो लाइक के हैं पसंद करने के। तो ये हमने आज एक वर्ब भी डिस्कस किया, वर्ब इसलिए डिस्कस किया तो इस वर्ब और इन प्रोनाउंस की मदद से हम जुमलों को बनाएंगे, इन नाउंस और प्रोनाउंस को मिला के हम जुमले कंस्ट्रक्ट करेंगे, जैसे इंग्लिश में हम जुमले सेंटेंसेस या शॉर्ट फ्रेजेस कंस्ट्रक्ट करते हैं, बनाते हैं, तो इसी तरह हम इन प्रोनाउंस को मिला के और इस वर्ब का इस्तेमाल करके सीख वन, सीख वन, और इंग्लिश में लाइक, लाइक के मानिए पसंद करना, और चाइनीज में सीख वन, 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 और सीख वन के मानी में भी, मानी भी पसंद करना के हैं। तो इस वर्ब और इन प्रोनाउंस की मदद से हम आखिर पे चंद जुमलों की प्रैक्टिस भी करेंगे, इनकी मदद से हम जुमले भी बनाएंगे। आइए आगे चलते हैं, आगे बढ़ते हैं। तो आज हमने लाइक एक वर्ब और इसका अल्टरनेटिव सिनोनिम जो है वो चाइनीज में भी देखा, वर्ब सीख वन, सीख वन, सीख वन, सीख वन, और यहाँ पे आप देखिए ग्रीटिंग्स हैं, नी हाओ, नी हाओ, नी हाओ मीन्स हेलो, हेलो, चाइनीज में जब ग्रीट करते हैं तो नी हाओ बोला जाता है, हेलो नी हाओ, हेलो हेलो, दजाहाओ, दजाहाओ, हेलो एक के लिए है, नी हाओ हेलो, और दजाहाओ सबके लिए है, दजाहाओ, दजाहाओ, हेलो एवरीबॉडी, हेलो एवरीबॉडी, दजाहाओ, दजाहाओ, नी हाओ, नी हाओ, दजाहाओ, दजाहाओ, नी हाओ, तो ये चाइनीज में जो है ग्रीटिंग्स है हेलो, और उसकी जगह पे हम ये इस्तेमाल करते हैं हेलो एवरीबॉडी और हेलो, तो वहाँ पे चाइनीज में कहा जाता है नी हाओ, नी हाओ, नी हाओ, नी हाओ, या फिर एक से ज्यादा को आप ग्रीट कर रहे हो तो दजाहाओ, दजाहाओ, हेलो एवरीबॉडी, हेलो एवरीबॉडी, दजाहाओ कहा जाता है। आइए आगे बढ़ते हैं। अब यहाँ पे देखिए इंग्लिश में वही और अस, वही जो है ये हमने ऊपर भी डिस्कस किया, फर्स्ट पर्सन प्लूरल्स के लिए है और इसका जो है ऑब्जेक्ट जो है वो अस है, वही और अस जो है इनका चाइनीज में अल्टरनेटिव सिनोनिम देखिए, बड़ा आसान है, वुमेन, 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 जो माने वही और अस के हैं वही माने वुमेन के हैं, वही के माने हम देखते हैं हम, वही मीन्स इंग्लिश में, वही के माने, वही के माने जब हम उर्दू में लिखते हैं तो इसको हम कहते हैं, और अस के माने जो होते हैं इसे, अस जो है ऑब्जेक्ट है इंग्लिश में, वही की ऑब्जेक्टिव हालत अस है, तो अस को माने हम उर्दू में हमें के लेते हैं, हमें के लेते हैं, अस के माने उर्दू में हम हमें के लेते हैं, और वही और अस के उर्दू में माने हम और हमें हैं, और यही मीनिंग्स जो हैं इसके चाइनीज में भी हैं, वुमेन, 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 वुमेन मीन्स वही, अस, और इसके मानी हैं हम, हमें, तो वही और अस का जो सिनोनिम है, अल्टरनेटिव है, वही और अस,
जो प्रोनाउन है इंग्लिश में फर्स्ट पर्सन कैटेगरी से ताल्लुक है इसका, वही और अस, वही सब्जेक्टिव हालत है और अस ऑब्जेक्टिव हालत है, वही एज अ फाइल जुमलों में आता है और अस जो है एज अ ऑब्जेक्ट मफूल के तौर पे इंग्लिश के जुमलों में हमें मिलता है। तो वही और अस का जो अल्टरनेटिव है, सिनोनिम है चाइनीज में, वो वुमेन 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 है, और इसके माने भी वही हैं जो वही और अस के हैं उर्दू में, हम हमें वुमेन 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 हम हमें, और ये प्लूरल्स के लिए होता है, प्लूरल्स नाउंस को रिप्लेस करके ये प्रोनाउंस इस्तेमाल किया जाता है। आइए आगे बढ़ते हैं, आगे देखिए यू यू यू, ऊपर हमने यू डिस्कस किया फर्स्ट सेकंड पर्सन और सिंगुलर नाउन की जगह पे नाउन के लिए हमने यू लिखा। यहाँ पे देखिए यू और एक से ज्यादा अगर नाउन्स हो सेकंड पर्सन यू होता है, और एक से ज्यादा नाउन्स को रिप्लेस करना हो प्रोनाउंस है, तो वो यू ही इस्तेमाल होता है। यू सिंगुलर नाउन के लिए भी होता है और प्लूरल नाउन्स के लिए भी यू इस्तेमाल किया जाता है। प्लूरल नाउन्स को जब हम रिप्लेस करते हैं, जैसे है कि फ्रेंड्स हैं चिल्ड्रन हैं बॉयज हैं, तो उनकी जगह पे सेकंड पर्सन प्लूरल प्रोनाउन यू इस्तेमाल किया जाता है। यू प्लूरल्स के लिए है, ऑल से मुराद जमा के लिए है, तमाम सब एक से ज्यादा जब होंगे तो वो यू से प्लूरल काउंट किया जाएगा। तो प्लूरल के लिए यू जो है प्लूरल नाउन्स की जगह पे प्रोनाउन यू जो है इस्तेमाल किया जाता है, और इस यू का जो प्लूरल के लिए इस्तेमाल होता है जमा के लिए, इसके जो है चाइनीज में अल्टरनेटिव जो है वो प्रोनाउन है नी मैन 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 नी मैन, यही भी खूबसूरत है नी मैन नी मैन। यू का मुतबादल जमा के लिए जो प्रोनाउंस होगा, यू का जमा के लिए यू इस्तेमाल होता है, और उसका चाइनीज में मुतबादल जो प्रोनाउन है वो नी मैन है नी मैन, और इसके माने भी यही है जो इस यू के हैं, यू के मानी है आप सब, क्योंकि ये तमाम के लिए है, एक से ज्यादा के लिए है, जमा के लिए है, तो इस यू के माने उर्दू में होंगे आप सब आप सब। तो यहाँ पे हम इसके मानी लिखते हैं आप सब, और तो यू के मानी जो है आप सब हैं, प्लूरल हैं, तो सेकंड पर्सन है ये आप सब, आई फर्स्ट पर्सन, इफ आई एम अ फर्स्ट पर्सन देन यू आर अ सेकंड पर्सन, इफ आई एम हियर आई एम अ फर्स्ट पर्सन देन माय स्टूडेंट्स यू आर अ सेकंड पर्सन, एंड इफ यू आर अ सेकंड पर्सन यू आर यू ऑल यू आर अ सेकंड पर्सन एंड देन आई एम अ फर्स्ट पर्सन एंड आई एम अ फर्स्ट पर्सन यू आर अ सेकंड पर्सन। सो इस तरह से आप इसे समझ सकते हैं। तो यू का जो चाइनीज में अल्टरनेटिव है वो नी मैन है नी मैन है नी मैन नी मैन नी मैन नी मैन, इसे प्रोनाउंस करेंगे नी मैन नी मैन नी मैन नी मैन नी मैन नी मैन नी मैन, इसके माने भी आप सबके हैं आप सबके हैं आपके हैं, ठीक चल रहा है आप सबके हैं, ठीक चल रहा है स्टूडेंट्स आप सबके हैं, तो नी मैन नी मैन यू आर नी मैन। तो ये सेकंड पर्सन था, इसके लिए हमने जो है चाइनीज में मुतबादल देखा जो कि नी मैन है। आइए आगे बढ़ते हैं, आगे देखिए थर्ड पर्सन कैटेगरी प्लूरल्स के लिए दे प्रोनाउन इस्तेमाल होता है। थर्ड पर्सन कैटेगरी के लिए ऊपर हमने देखा सिंगुलर के लिए ही शी इट इस्तेमाल हुआ है, और अब यहाँ पे थर्ड पर्सन कैटेगरीज के लिए दे इस्तेमाल हुआ है, दे प्रोनाउन, और इसकी ऑब्जेक्टिव वाल देम है, दे देम दे देम दे देम, और इनके उर्दू में माने जमा के हैं, क्योंकि ये दे थर्ड पर्सन जमा के लिए होता है, तो दे जो है इसके माने लिए जाते हैं वो सब के मानों में ये आता है, और इसकी ऑब्जेक्टिव हालत है देम। दे इज अ प्रोनाउन यूज फॉर थर्ड पर्सन और इसकी ऑब्जेक्टिव हालत है देम, तो दे के उर्दू में माने लिए जाते हैं वो सब वो सब वो सब। तो ये हमने इसकी उर्दू में मीनिंग्स भी लिखे हैं। तो दे की ऑब्जेक्टिव हालत देम है, दे इज अ प्रोनाउन एंड इट्स यूज फॉर थर्ड पर्सन नाउन्स की जगह पे ये आता है, थर्ड पर्सन नाउन्स को रिप्लेस करके प्रोनाउन हम दे लिखते हैं, और दे की ऑब्जेक्टिव हालत है देम, और इन दोनों का दे और देम का जो है चाइनीज में अल्टरनेटिव और मुतबादल जो है सिनोनिम वो था मैन था मैन था मैन था मैन
था मैन है, खूबसूरत वर्ड है था मैन सिंगुलर प्रोनाउंस के लिए आपने देखा था सिंगुलर प्रोनाउंस के लिए चाइनीज में जो प्रोनाउन था वो था और यहाँ पे आपके लिए मजीद आसानी हो गई दे और देम प्लूरल प्रोनाउंस के लिए दे सब्जेक्टिव हालत है देम ऑब्जेक्टिव हालत है दे एज अ सब्जेक्ट जुमलों में सेंटेंसेस में फ्रेजेस में इस्तेमाल होता है और देम जो है एज अ ऑब्जेक्ट एज अ मफूल के तौर पे आता है सो दे इज यूज्ड एज अ सब्जेक्ट इन इंग्लिश सेंटेंसेस व्हाइल देम इज यूज्ड एज एन ऑब्जेक्ट इन इंग्लिश फ्रेजेस सो बोथ दिस प्रोनाउंस relate to the English and when we proceed to Chinese towards Chinese pronouns that is tha men tha men tha men tha men tha men tha men they or them ka replace synonym Chinese mein hai tha men tha men tha men tha men use pronounce karenge tha men aur ye bhi aapko knowledge mein hoga ki ye jo writing hai ye rasmul khat hai ye Chinese मैड्रिन चाइनीज इसे कहा जाता है मैड्रिन चाइनीज राइटिंग है ये मैड्रिन चाइनीज रस्म-ओ-ख़त है था मैन मैड्रिन चाइनीज इट्स इन मैड्रिन चाइनीज था मैन था मैन था मैन था मैन था मैन जो है ये प्रोनाउन है चाइनीज में और इसके अल्टरनेटिव इंग्लिश में हमने देखा दे और देम तो था मैन के माने भी वही है जो दे और देम के हैं था मैन इज अ प्रोनाउन फॉर थर्ड पर्सन प्लूरल्स चाइनीज में था मैन पुकारा जाता है था मैन था मैन था मैन और इंग्लिश में इसके मुतबादिल हैं अल्टरनेटिव्स हैं दे और देम सो चाइनीज में एक ही वर्ड है थर्ड पर्सन प्रोनाउन था मैन था मैन था मैन था मैन हे यू माय स्टूडेंट्स आज हमने पर्सनल प्रोनाउंस को डिस्कस किया और इंग्लिश और चाइनीज में दोनों सूरतों में हमने तफसील के साथ उन्हें डिस्कस किया उनको प्रोनाउंस करने का तरीका भी देखा कि हाउ टू प्रोनाउंस दिस प्रोनाउंस इन इंग्लिश एज वेल एज इन चाइनीज लैंग्वेज और फिर हमने उनके मीनिंग्स को भी जेरे बहस लाया हमने उनके मीनिंग्स को भी डिस्कस किया और इस तरह से हमने चाइनीज में प्रोनाउंस देखे और उनको कम्युनिकेट करना इन्हें बोलना इन्हें प्रोनाउंस करना इन्हें स्पीक करना बड़ा आसान है इनकी जो एक्सेंट है हाउ टू प्रोनाउंस दीज चाइनीज प्रोनाउंस देयर एक्सेंट इज वेरी इजी और उस एक्सेंट को हमने उर्दू रस्म खत में लिखा ताकि उनको याद करने में मेमोराइज करने में बड़ी आसानी हो सेशिया थैंक यू माय स्टूडेंट्स सेशिया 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 नी थैंक यू आपका शुक्रिया चाइनीज में कहते हैं सेशिया नी सेशिया नी सेशिया नी आपका शुक्रिया सेशिया मीन होता है शुक्रिया थैंक्स और नी आपने अभी पढ़ा नी सेकंड पर्सन है आपका आपका सेशियानी आपका शुक्रिया थैंक यू माय स्टूडेंट्स सेशियानी आइए एक बार फिर से इन प्रोनाउंस को फिर से दोहरा देते हैं आइए यहां से स्टार्ट करते हैं आई बॉय मैं हम और चाइनीज में होगा बुआ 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 सेकंड पर्सन देखिए यू यू आप तुम और चाइनीज में होगा नी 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 आइए आगे बढ़ते हैं थर्ड पर्सन कैटेगरीज में चाइनीज में प्रोनाउन देखिए था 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 इसके मुतबादिल हैं इंग्लिश में ही हिम शी हर इट ही शी इट और चाइनीज में था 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 ये थर्ड पर्सन कैटेगरी प्रोनाउन है और नी हाओ की मानी है नी हाओ ये ग्रीटिंग्स के लिए आता है नी हाओ हेलो हाय हेलो हाय हेलो हाय हेलो हाय नी हाओ और आगे हमने वर्ब देखा वर्ब सीक वन चाइनीज में एक वर्ब देखा हमने सीक वन सीक वन सीक वन और इंग्लिश में वर्ब है लाइक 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 पसंद करना उसका चाइनीज में हमने वर्ब देखा सीक वन सीक वन सीक वन
चाइनीज में आपने वर्ड देखा सीख वन सीख वन सीख वन लाइफ लाइफ और उत्पादन चाइनीज में है सीख वन इसे प्रोनाउंस करना है सीख वन सीख वन सीख वन सीख वन सीख वन सीख वन और फिर हम आगे बढ़ते हैं और प्लूरल्स के लिए प्लूरल्स प्रोनाउंस के लिए वही अस हम हमें चाइनीज में होगा वुमेन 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 वही वो रस का उत्पादन प्रोनाउन चाइनीज में वुमेन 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 एंड अल्टरनेटिव ऑफ बॉय एंड अस इन चाइनीज इज वुमेन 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 अल्टरनेटिव ऑफ बॉय एंड अस इन चाइनीज इज वुमेन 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 एंड अल्टरनेटिव ऑफ यो For plurals in Chinese is niman, niman, niman. You जो है इसका you जो है second person plurals के लिए all के लिए इसका Chinese में बादल है synonym है alternative है niman, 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 niman. And third person they and them. मुतबादल चाइनीज में है ऑल्टरनेटिव इन चाइनीज ऑफ दे एंड देम इज था मैन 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 दे एंड देम आर द प्रोनाउंस इन इंग्लिश एंड देयर ऑल्टरनेटिव इन चाइनीज इज था मैन दे और देम का मुतबादल प्रोनाउन चाइनीज में क्या है था मैन था मैन था मैन था मैन था मैन था मैन वो सब था मैन था मैन था मैन था मैन तो ए गाइस आपने आज प्रोनाउंस देखे जिनमें सिंगुलर फर्स्ट पर्सन मेल और फीमेल और व्यंजन के लिए एट सिंगुलर के लिए आपने प्रोनाउंस देखे और फिर प्लूरल्स प्रोनाउंस भी आपने देखे जो उनके इंग्लिश में भी हैं और उनका उत्पादक उनके सिनोनिम्स चाइनीज में भी आपने उन प्रोनाउंस को देखा जो प्लूरल्स के लिए भी इस्तेमाल होते हैं और सिंगुलर्स के लिए भी तो आज हमने काफ़ी इस पे जो है इसे डिस्कस किया है इन डिटेल वी हैव डिस्कस दिस एंड आई होप यू विल मेमोराइज दिस प्रोनाउंस आइए एक छोटा सा जुमला भी बनाते हैं इन प्रोनाउंस की मदद से मैं आपको पसंद करता हूँ मैं के लिए हमें क्या चाहिए आई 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 लाइक यू इंग्लिश में कहेंगे आई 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 लाइक यू यहाँ पे देखिए आई और ये लाइक है आई लाइक I like you, I like you, मैं आपको पसंद करता हूँ अब चाइनीज में आप इजीली जुमला बना सकते हैं बुआ बुआ सीख वन नी बुआ सीख वन नी बुआ सीख वन नी बुआ बुआ मीन आई मैं सीख वन लाइक लाइक मैं पसंद करता हूँ नी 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 आपको आपको मैं आपको पसंद करता हूँ बुआ बुआ सीफवान नी बुआ सीफवान नी देखिए कितना आसान है बुआ एज अ सब्जेक्ट इस्तेमाल हुआ फाइव और उसके साथ फिर हमने वर्ब लगाया बुआ सीफवान और इस वर्ब के बाद हमने यहाँ से टर्न लिया और इस नी को आखिर पे ऑब्जेक्ट इस्तेमाल किया तो ये हमने हुआ सीपानी चाइनीज का जो है हमने एक जो है जुमला बनाया और इसे हम कैसे लिखेंगे हुआ यहाँ पे हम इसको लिखते भी जाहिर कर देते हैं हुआ सीपानी तो ये आगे आपका हुआ हुआ मैं आए आए और आगे आ गया सीपान सीपान लिखते हैं यहाँ पे तो यहाँ पे देखिए ये हुआ सीपान ये हमने सीपान लिखा हुआ सीपान और इसको हम जो है ये मैट्रिन चाइनीज राइटिंग है इसको भी आपने याद रखना है हुआ सीख्वान नी और ये हमने सीख्वान लिखा और हुआ सीख्वान के बाद हमने ऑब्जेक्ट लिखा ऑब्जेक्ट जो है वो नी है नी के मानी है यू आप तुम और ये हमारा ये जुमला जो है ये यहाँ पे मुकम्मल हुआ हुआ सीख्वान नी देखें कितना खूबसूरत जुमला है तो दो तरह से इसके मीनिंग लिए जा सकते हैं हुआ सीख्वान नी और ये देखिए कि ये हमने आज ये जुमला लिखा हुआ हुआ हम सीख्वान पसंद करते हैं नी हम आपको पसंद करते हैं या मैं आपको पसंद करता हूँ तो हुआ के चूंकि दो मीनिंग्स हैं हुआ सीख्वान नी आई लाइक यू या
बुआ शिफान ने वही लाइक यू, तो दोनों तरह से आप कर सकते हैं, हम आपको पसंद करते हैं, वही लाइक यू, हम आपको पसंद करते हैं। बुआ शिफान ने बुआ शिफान ने हम आपको पसंद करते हैं, या बुआ आई लाइक यू, मैं आपको पसंद करता हूँ। तो आज हमने माय स्टूडेंट्स एक जुमला भी बना के चाइनीज में देखा कि मैं आपको पसंद करता हूँ, बुआ शिफान ने, बुआ जो है ये चाइनीज में प्रोनाउन है और फाइल हमने इस्तेमाल किया जुमले में, बुआ और शिफान वर्ब है, बुआ शिफान ने, और हमने इससे एक जुमला भी बनाया, बुआ शिफान ने मैं आपको पसंद करता हूँ या हम आपको पसंद करते हैं। हे यू गाइस, मेमोराइज दिस प्रोनाउंस एंड फ्रेजेस, मेमोराइज दिस प्रोनाउंस एंड फ्रेजेस। I will see you again. Goodbye.